السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اسٹیج پر تشریف فرما نہایت ہی معزز اور معطر علماء کرام مدرسے کے نہایت ہی اہم ذمہ داران اور اطراف و اکناف سے قرب و جوار سے تشریف لائے ہوئے سردیوں کی اس ٹھنڈ رات میں اب تک یہاں پر بیٹھنے والے ہمارے نہایت معزز سامعین ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ رات کا آدھے سے زیادہ رات گزر چکی ہے اور اس گھڑی کی سوئی ایک سے اوپر تجاوز کر چکی ہے، شبنم اپنے عروج پر ہے، سردی اپنی جوانی پر ہے اور آپ کا یہاں اب تک بیٹھنا اور قرآن و حدیث کو سننا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ابھی ایمان ہمارے دلوں میں موجود ہے، اس کی رمق چمک اور دمک ہمارے دلوں میں باقی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے اس رمق و چمک کو برقرار رکھے، ایمان کی ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام کے اصولوں پر قائم رکھے اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمائے۔ آمین۔
آپ کی اس علاقے میں قرب و جوار میں آتا رہتا ہوں، مصروفیات بہت ہیں، مجھے اپنا مدرسہ بھی دیکھنا پڑتا ہے، پروگرامس بھی اٹینڈ کرنا پڑتے ہیں، اور ان سے زیادہ سب سے زیادہ پریشانی اور دشواری یہ ہے کہ جو مقدمے اور جو کیس ہمارے اوپر درج ہے مجھے ان کی تاریخوں پر کورٹ میں بھی جانا پڑتا ہے، وکیلوں سے الجھنا بھی پڑتا ہے، کبھی کبھی لڑنا بھی پڑتا ہے، تو یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنا پڑتی ہیں، اس لیے مجبوری ہے کہ جتنا وقت بنگال کو چاہیے اتنا وقت میں نہیں دے پاتا، اور پھر دوسری جگہوں پر بھی جتنا وقت چاہیے اتنا نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ بارِ الٰہ کوئی سبیل کوئی راستہ وہی نکال سکتا ہے اور وہ ہمارے معاملات میں آسانیاں پیدا فرمائے۔ دوستو اور بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہر مسلمان کو شکر ادا کرنا چاہیے، اور یہاں ہم اور آپ جو بیٹھے ہیں ہمیں اور آپ کو سب کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو مذہب اسلام جیسی دولت عطا فرمائی، اس نے ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اسلام تو ہمیں مل گیا، مسلمان تو ہم ہیں، لیکن صرف اپنا حق جتانے کے لیے یا دعویٰ کرنے کے لیے کوشش اس بات کی کرنی چاہیے کہ ہم جو دعویٰ کر رہے ہیں اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا، اس دعوے میں ہم اور آپ پورے بھی اتریں، اور پورے کب اتریں گے؟ جب ہم قرآن کی سائے پر عمل کریں گے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ، اے ایمان والو تم اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ ہم گناہ کرتے وقت کانپ جائیں، گناہ کے قریب جاتے ہوئے ہم تھرا جائیں، ہمارا دل اندر سے ملامت کرے کہ یہ کام غلط ہے، تم اس کام کو کرنے سے رک جاؤ، یہ دھڑکنیں ہماری جب تک تیز نہیں ہوں گی ہم اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل نہیں ہو سکتے۔ صحابہ کرام کی زندگیوں کا مطالعہ کیجیے، ہم لوگ اجتماعات میں آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، سنتے ہیں، سیلفی لیتے ہیں، کیمرے علماء کی طرف آتے ہیں، ویڈیو بنائی جاتی ہے، کبھی کبھی اٹھنا اور بیٹھنا بھی اجتماعات کے اندر ہوتا ہے، لوگ 10-15-20 منٹ بیٹھتے ہیں پھر اٹھ جاتے ہیں، کسی کو پیشاب کی ضرورت، کسی کو کسی اور چیز کی ضرورت، لیکن صحابہ کرام کی زندگیاں اس سے بالکل الگ تھیں۔ نبی اکرم جب خطاب کیا کرتے تھے، لوگوں کو لیکچر دیا کرتے تھے، اسپیچ شروع کرتے تھے، تو صحابہ کے سننے کا یہ حال تھا کہ ان کے سروں پر اگر مکھیاں بیٹھی ہوئی ہوتی تھیں تو وہ اپنے سروں سے مکھیاں نہیں اڑاتے تھے، کوئی اگر ان کے سامنے گفتگو کرتا تھا تو وہ یہ بھی نہیں کہتے تھے چپ ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ، تقریر ہو رہی ہے، اسپیچ کو جانتے تھے اگر ہم اس کو بولیں گے کہ چپ ہو جاؤ تو ہمیں بھی بولنا پڑے گا، ہماری بھی آواز نکلے گی، اور اتنی دیر میں نبی اکرم کی کوئی خاص بات ہمارے کان سننے سے محروم نہ ہو جائے۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کس طریقے سے سن رہے ہیں، کتنا اٹھ رہے ہیں، کتنا بیٹھ رہے ہیں، اجتماعات کا مقصد کیا ہے،
یہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا. اب دعا یہ کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پکا سچا مسلمان بنائے. مسلمان تو ہیں, دو کروڑ مسلمانوں کے نام کو ووٹر لسٹ سے کاٹنے کی سازش ہو رہی ہے. اس بی جے پی گورنمنٹ کے زمانے میں, کیونکہ ان کو 2019 میں پھر آنا ہے تو کام کے بلبوتے پہ تو آ نہیں پائیں گے, کام تو کیا نہیں ہے, تو اب کسی طریقے سے یہی بھاونائیں کھڑی کر دی جائیں کہ یہ بنگالی بنگلہ دیشی ہے, تو یہ فلاں ہے, یہ روہنگنیا کا ہے, یہاں کے آ گئے بس گئے. ووٹر لسٹ سے 2 کروڑ مسلمانوں کے نام کاٹے جانے کی پلاننگ چل رہی ہے. ٹارگیٹ بنا لیا ہے مودی نے کہ اتنے مسلمانوں کا ووٹ کٹ جائے گا, اتنے ہم یہاں سے حاصل کر لیں گے, وہ ہو جائے گا. شیطان کی کھوپڑی سے تیز ان کی کھوپڑیاں ہوتی ہیں, کیونکہ یہ رات میں سوچتے ہیں تو وہی شیطانی کھوپڑے سے سوچتے ہیں کہ ہم کو کیسے پلاننگ کرنا ہے. اور ابھی فی الحال جو 4-5 اسٹیٹ میں جو چناؤ ہوئے اور اس کا جو ریزلٹ آیا, اس کی وجہ سے تو نیندیں اڑی ہوئی ہیں. تو اب اور آپ کی بنگال کی دیدی نے تو کہہ بھی دیا کہ مودی کے انت کی شروعات ہو چکی ہے, تو دعا کریے کہ ان کی زبان سے نکلے ہوئے جملے صحیح ثابت ہو. اور آپ بھی اس تہجد کی نماز کے وقت, یہ تہجد کا وقت ہے, آپ بھی دعا کریے کہ اللہ اس جھوٹے اور بےمان کا سہارا اور سر ہمارے سروں سے اڑ جائے, یہ ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے. ورنہ ہم لوگ ہندو اور مسلمان کو آپس میں لڑاتا رہے گا, مندر اور مسجد کے نام پر فتنے کھڑے کرتا رہے گا. دنیا اگ چکی ہے مندر اور مسجد کو سن سن کر. ہندو اور مسلمان نہیں لڑنا چاہتے ہیں. آپ دیکھیے مظفر بلند شہر میں کتنا بڑا اجتماع ہوا, ہمارے اتر پردیش کے اندر کتنا بڑا اجتماع ہوا, 10 لاکھ سے زیادہ بھیڑ تھی اس کے اندر. اور مسلمان لوگ جب واپسی میں جا رہے تھے اور ان کو نماز پڑھنے کے لیے کوئی پاک زمین نہیں مل رہی تھی, تو ہندو لوگوں نے اپنا دھرمشالہ خالی کرنے کے بعد وہاں ان کو اجازت دی کہ آپ یہاں نماز پڑھیں. یہ شروعات ہے ہندو اور مسلمانوں کے پیار کی. بھارت واسی چاہتے ہیں, دیش کے لوگ چاہتے ہیں کہ ہندو اور مسلمان پیار رہے, محبت رہے, لیکن پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے یہ شیطانی کھوپڑی لیے ہوئے یہ لیڈران, یہ نیتا, یہ نہیں چاہتے کہ ہندو اور مسلمان دونوں آپس میں ایک بن کر رہے. ان کی کرسیاں لاشوں کے اوپر ٹکی ہوئی ہیں, گندے خون کی لاشوں پر ان کی کرسیاں ٹکی ہوئی ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ دنگے ہوں, فساد ہوں, لڑائیاں ہوں, اور اس پر ہم اپنی روٹیاں سینکیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ بارے الہ شیطانوں کی حکومت ہمارے اوپر سے ہٹا دے, اور امن پسندوں کی حکومت جو ہندو اور مسلمان سب کو ساتھ لے کر چلے, ایسے لوگوں کو پر سر اقتدار لائے. پتہ نہیں کس کی آمین, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرے تو ضرورت ہے. ہم خوش نصیب ہیں کہ اسلام میں, ہم خوش نصیب ہیں کیا مسلمان ہیں, ہم خوش نصیب ہیں کہ ہم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں. دنیا میں آدم سے لے کر عیسیٰ تک جتنے بھی نبی آئے, جتنے بھی پیغمبر آئے, جتنے بھی اللہ نے جب بھی کسی نبی کو بھیجا تو اس سے ایک عہد لیا, ایک وعدہ لیا, ایک اقرار لیا, تم جا رہے ہو جاؤ, ہم نے تمہیں جو دعوت دی تم لوگوں کو دو, لیکن ہو سکتا ہے کہ تمہاری زندگی میں میں آخری نبی کو بھیج دوں, تم کیا کرو گے؟ آدم سے لے کر عیسیٰ تک جتنے بھی نبی آئے اللہ نے سارے نبیوں کو دعوت دے کر بھیجا, لیکن سب کو بھیجتے وقت ایک بات کہی, تم دعوت دو میرا مشن پورا کرو,
لیکن اگر تمہاری زندگی میں آخری نبی کو میں بھیج دوں، محمد رسول اللہ کو اگر میں بھیج دوں، تو تمہاری ذمہ داری کیا ہوگی؟ اور وہ نبی تمہاری باتوں کی تصدیق بھی کرے تو تمہاری ذمہ داری کیا ہوگی؟ وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ، بتاؤ اے لوگو، اے آدم، اے نوح، اے یحییٰ، اے یعقوب، اے ابراہیم، ہائے زکریہ، ہائے موسیٰ، ہائے عیسیٰ، تم جا تو رہے ہو دنیا میں، ہم نے جو کتاب و حکمت تمہیں دی ہے وہ لوگوں تک تم پہنچانے جا تو رہے ہو، لیکن تمہارے سامنے اگر ہمارے آخری نبی آ جائیں، ثم جاءکم رسول، تمہارے پاس ہمارے آخری پیغمبر آ جائیں اور وہ اس بات کی تصدیق کریں جو تمہارے پاس ہے، یعنی تم جو دعوت لے کر جا رہے ہو یہ کہیں کہ یہ صحیح ہے، لیکن ہم آخری نبی بن کر بھیجے گئے ہیں، تو یہ بتاؤ کہ تمہاری ذمہ داری کیا ہوگی، کیا کرو گے؟ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ، اللہ نے فرمایا آئے پیغمبرو، ہائے نبیو، ہائے رسول، تمہاری سب سے پہلی ذمہ داری ہوگی تم سارے کے سارے ہمارے اس نبی کی اوپر ایمان لے آنا، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، اس رسول کی اوپر ایمان لے آنا، اے آدم اگر تمہاری زندگی میں محمد آ جائیں تو تم محمد پر ایمان لے آنا، اے نوح اگر تمہاری زندگی میں محمد آ جائیں تو تم محمد پر ایمان لانا، اے ابراہیم اگر تمہاری زندگی میں محمد آخری نبی بنا کر بھیج دیے جائیں تو تم محمد پر ایمان لے آنا، اے یحییٰ، زکریا، یعقوب، اے موسیٰ، عیسیٰ اگر تمہاری زندگی میں محمد رسول اللہ آخری نبی بن کر پہنچ جائیں تو تم سب اس نبی کے اوپر ایمان لے آنا، نبی بھی ایمان لائیں گے اگر نبیوں کی زندگی میں محمد آ جاتے تو، پھر فرمایا صرف ایمان ہی نہیں، اے آدم تمہاری بات ختم، اے ابراہیم جو لے کر گئے ہو تم ختم، اے نوح جو میں نے تمہیں دیا وہ ختم، اے موسیٰ، عیسیٰ تمہیں جو دعوت دی وہ ختم، اگر تمہاری زندگی میں محمد رسول اللہ جائے وہ جو دعوت لے کر آئے وہ جو پیغام لے کر جائے، وَلَتَنْصُرُنَّهُ، اب تمہیں محمد رسول اللہ کی مدد بھی کرنا پڑے گی اس دعوت کو پھیلانے میں، ایمان بھی لاؤ اور ایمان لانے کے بعد تمہیں آخری نبی کے اس مشن میں ان کی مدد بھی کرنا پڑے گی، نہیں چل سکتی محمد رسول اللہ کے آ جانے کے بعد، پھر کسی بھی نہیں چل سکتا، لیکن ماننا سارے نبیوں کو پڑے گا، یہ اسلام، یہی تو ہے اسلام، جتنا پیار اور پریم کی دعوت اسلام دیتا ہے، اور یہ میرا چیلنج ہے مجھے دکھلائیں، لوگ کہتے ہیں کہ نفرت کی، مجھے بتاؤ نفرت کی اور گھرنا کی راجنیتی کون کر رہا ہے؟ چلیے یہ یہودی مولوی ہے، عالم، راہب، یہ عیسائی ہے، یہ ہندو ہے، یہ مسلمان ہے، یہ یہودیوں کا بہت بڑا راہب ہے، یہ عیسائیوں کا بہت بڑا پادری ہے، یہ ہندوؤں کا بہت بڑا پنڈت ہے، چلو آسارام کو مان لو، ہاں ہاں یہ تو جیل میں ہے، چلو بابا رام رحیم کو لے لو، یہ بھی جیل میں ہے، چلو شنکراچاریہ کو لے لو، کوئی نہ ملے تو سب سے بڑا رام کا پجاری اس وقت یوگی آدتیہ ناتھ ہے، اس کو لے لو، یہ بہت بڑا رام بھکت ہے، رام نے تو شادی کی تھی سیتا کے ساتھ، لیکن یہ رام سے بھی بڑا رام بھکت ہے، یہ شادی نہیں کرے گا، بلاتکار کے کیس لگواتا رہے گا اپنے اوپر لیکن شادی نہیں کرے گا، یہ یوگی آدتیہ ناتھ ہے، یہ مولوی ہے، چلو یہ مولانا جرجیس لے لو، آؤ اب پیار و محبت کی بات کرتے ہیں، کون سب سے بڑا پیار کی بات کرتا ہے؟ یہودی سے پوچھو تمہارے نبی کون،
वो कहेगा मूसा अलैहिस्सलाम, मोसेस। ईसाई मौलवी पादरी से पूछो तेरा नबी कौन, वो कहेगा जीसस, ईसा अलैहिस्सलाम। पंडित जी से पूछो, योगी आदित्यनाथ जी से पूछो तुम्हारे ऋषि पैगंबर अवतार कौन, रामचंद्र जी, कृष्ण जी। चलो मौलाना जगजीत से पूछो, जगजीत साहब तुम्हारे नबी कौन, हम कहेंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चारों ने अपने अपने पैगंबर बता दिए, नबी बता दिए। आइए अब इस यहूदी से पूछते हैं, यहूदी तुम्हारे नबी मूसा है, हाँ क्या तुम अपने नबी मूसा के साथ साथ मोहम्मद रसूलुल्लाह को नबी मानने के लिए तैयार हो। यहूदी फौरन कह देगा नहीं, हमारे नबी तो मूसा है, मोहम्मद को नबी मानने के लिए तैयार नहीं। ईसाई से पूछो तुम्हारे नबी कौन, ईसाई, कहेंगे ईसा। क्या तुम ईसा के साथ साथ मोहम्मद को अपना पैगंबर मानने के लिए तैयार हो, वो भी मना कर देगा नहीं। हिंदू से पूछो, योगी से पूछो, आसाराम से पूछो, शंकराचार्य से पूछो, क्या तुम अपने पैगंबर अपने नबी के साथ साथ मोहम्मद को नबी मानने के लिए तैयार हो, वो भी मना कर देगा नहीं। मौलाना जगजीत से पूछो, मौलाना से पूछो, मौलवी से पूछो, मोहम्मद रसूलुल्लाह को तुम नबी मानते हो, हाँ क्या तुम मोहम्मद से पहले आने वाले पैगंबरों को भी नबी मानने के लिए तैयार हो। मौलाना जगजीत जवाब देंगे, والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك, तुम उस वक्त तक मोमिन हो ही नहीं सकते, मुसलमान कहला ही नहीं सकते जब तक कि तुम उन किताबों पर ईमान न लाओ जो हमने आपके ऊपर उतारी है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपसे पहले जो हमने किताबें उतारी तौरात और ज़बूर इंजील, जब तक इन किताबों को इस्लाम किताब ना मान लो कोई मोमिन होने का दावा कर ही नहीं सकता। हम मोहम्मद रसूलुल्लाह से पहले आने वाले सारे नबियों को भी जब तक हम नबी मान नहीं लेंगे हम मोमिन हो नहीं सकते। भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, बताओ प्यार की बात कौन कर रहा है, बताओ मोहब्बत का पैगाम कौन दे रहा है। हम तो तुम्हारे नबियों को भी नबी मानने के लिए तैयार है, लेकिन तुम हमारे नबी को नबी मानने के लिए तैयार नहीं। मेरे हिंदू भाइयों, हम तुम्हारे नबियों को भी मानने के लिए तैयार है, बशर्ते कि उनका नाम कन्फर्म तो हो। नाम तो तुम्हें भी नहीं मालूम, इसलिए हम भी कन्फर्म नहीं कहते, लेकिन इतना मानते हैं कि हिंदुओं में कोई ना कोई नबी जरूर आया है। आया है, कौन आया है ये हमें नहीं मालूम, आप हमें बताओ कौन है, हमें नहीं मालूम, लेकिन इतना मालूम है कि हिंदुओं में कोई नबी आया है, क्योंकि कुरान कहता है वले कुल्ले कौमिन हाद, हमने हर कौम के अंदर एक डराने वाला भेजा। हिंदू भी एक कौम है, इसके अंदर भी डराने वाला आया है। कौन आया है, जब तुम्हें नहीं मालूम तो मुझे क्या मालूम है, लेकिन मैं बताऊंगा कौन आया, आओ बताता हूं। वले कुल्ले कौमिन हाद, हमने हर कौम के अंदर एक डराने वाला भेजा है। وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ, हमने हर उम्मत के अंदर एक रसूल भेजा। अल्लाह कहता हमने हर जाति हर समूह के अंदर एक सचेत करने वाला एक डराने वाला भेजा, एक नबी भेजा। हिंदू भी एक उम्मत है, एक गिरोह कौम है, इसके अंदर भी कोई डराने वाला आया है। अब कौन आया सुनिए, हिंदू धर्म के अंदर लिखा है तुम्हारे यहां पहला इंसान आशु है जिसको स्वर्ग से निकाला गया, मनुस्मृति में लिखा, जिसने एक वृक्ष का फल खा लिया था, ईश्वर ने उसको स्वर्ग से निकाल दिया। हमारे यहां लिखा है कि तुमको आदम से, जन्नत से आदम को निकाला गया था, इसलिए कि आदम हव्वा को हुक्म दिया गया था फला तकरबा हाज़े शजरा, तुम दोनों इस वृक्ष के करीब मत जाना। शैतान के बहकावे में मुआय और आदम हव्वा दोनों को निकाल दिया गया। आपके यहाँ आशु है, हमारे यहाँ आदम है। उसके बाद दूसरा जो मनुष्य इस धरती पर जिसको रिश्वत मिली, पैगंबरी मिली, रिसालत मिली, उसका नाम आपकी किताबों में आता है कि वो मनु थे। मनु, वो मनु थे। मनु पर बहुत से लोग
धारणा करने लगे यानी ईमान लाने लगे। मनु बहुत दिनों तक जीवित रहे, लंबी आयु तक जीवित रहे। हमारे यहाँ पर भी लिखा 950 साल तकरीबन वो दावत और तबलीग किए जिंदा रहे। उसके बाद लिखा उन्होंने श्राप दे दिया। मनुस्मृति में लिखा है कि उन्होंने अपनी कौम को, अपनी जात को श्राप दे दिया, बद्दुआ दे दी। हमारा कुरान भी कहता है हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के जुल्म और सितम से तंग आकर बद्दुआ दे दी, रब्बी ला तज़र अलल अर्ज मिनल काफिरीन दियारा, हाय अल्लाह इस जमीन के ऊपर काफिरों का कोई घर बाकी मत छोड़ना, सबको हलाक कर दे। आपकी किताब मनुस्मृति में लिखा है धरती से पानी आया, आकाश से भी पानी बरसाना शुरू किया। मनु ने एक बहुत बड़ी कश्ती, एक नाव बनाई। मनु पर धारणा करने वाले, ईमान लाने वाले उस कश्ती में बैठ गए। मनु का पुत्र पहाड़ पे चढ़ गया। मनु अपने पुत्र को आवाज देने लगे, वो नहीं आया। मनु का पुत्र डूब के मर गया। मनु अपने पुत्र को नहीं बचा पाए। इसी से मिलता जुलता हमारा वाकया कुरान पेश करता है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम एक नाव में अपने ऊपर ईमान लाने वालों को बिठा लेते हैं। जमीन से भी पानी, आसमान से भी पानी। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा जो इस वक्त तक इस्लाम नहीं लाया, पहाड़ पे चढ़ गया। नूह ने कहा बेटे ईमान ले आओ, अल्लाह पर, मुझ पर ईमान ले आओ, आज अल्लाह का साहब किसी को नहीं छोड़ेगा। वो कहने लगा मैं पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा। पानी पहाड़ तक पहुंच गया और नूह अलैहिस्सलाम का बेटा नूह के सामने डूब कर मर गया। मेरे प्यारे साथियों तसव्वुर कीजिए, आप तसव्वुर कीजिए, ये वाक्य जो मनुस्मृति में मनु का लिखा है हमारे यहां नूह का लिखा है। अब एक और नजरिए से देखिए, नूह अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर 5 बहुत बड़े बड़े बुजुर्ग पैदा हुए हैं। कुरान उनका नाम पेश करता है वद, सुआ, यगूस, यऊख, नसर। ये 5 हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बहुत बड़े बड़े बुजुर्ग थे। इनके इंतकाल के बाद नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने इनकी मूर्ति बना ली, इनका स्टेच्यू बना लिया और इन्हीं के सामने सर झुकाने लगे, इन्हीं को माबूद बना लिया, इन्हीं से मांगने लगे। और जब कहा जाता था कि तुम इनको क्यों पुकारते हो, नूह अलैहिस्सलाम ने तो कहा एक अल्लाह से मांगो, एक अल्लाह को पुकारो, तो क्या कहने लगे लोग, हम इनको पूजा नहीं करते, हम इनकी इबादत नहीं करते, हम इनसे नहीं मांगते, ये अल्लाह के नेक बंदे थे, ये हमारी दुआएं लेकर अल्लाह के पास जाते हैं, ये बुजुर्ग हैं, ये हमारी दुआएं अल्लाह तक ले जाते हैं। मेरे भाइयों तसव्वुर करो कि ये मूर्ति पूजा की शुरुआत सबसे पहले हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर शामिल हुई और ये मूर्ति पूजा हिंदुओं में आज तक चली आ रही है, मनु के जमाने से। हिंदुओं में भी लिखा है कि मनु के जमाने से मूर्ति पूजा शुरू हुई और ये आज तक चली आ रही है। तो हिंदुओं का खोया हुआ नबी कौन है? नूह अलैहिस्सलाम, जिसको ये मनु कहते हैं। और आज उनके उपदेश और आदेशों पर पूरी एक आधारित एक किताब है जिसका नाम मनुस्मृति है। मनुस्मृति जिसमें उनके नियम और कानून लिखे हुए हैं और मनुस्मृति हिंदू धर्म की नाक है। जैसे पूरे शरीर में से अगर नाक काट लो तो इंसान का चेहरा बदनुमा लगता है, अगर हिंदू धर्म से मनुस्मृति निकाल ली जाए तो पूरा हिंदू धर्म बदनुमा दिखाई देता है। एक नाक की हैसियत रखती है मनुस्मृति और मूर्ति पूजा वहीं से चली आ रही है। यही चीज हमारे मुसलमानों में भी हिंदुओं से मुंतकिल होकर चली आई। वो भी ये कहते हैं कि हम अपने बुजुर्गों की इबादत नहीं करते, हम बेटा बेटी इनसे नहीं मांगते, इनके सामने सर नहीं झुकाते, ये अल्लाह के नेक बनते हैं, ये हमारी दुआएं लेकर ऊपर तक जाते हैं, ये अल्लाह से मेरी सिफारिश कर देते हैं। यही हाल तो अरब के काफिरों का था, वो भी तो कहते थे शुफाउना इंदल्लाह, ये अल्लाह नहीं है, अल्लाह के सिफारिश ही है, अल्लाह के वजीर है, ये अल्लाह तक मेरी दुआओं को ले जाते हैं। अल्लाह के रसूल ने इसी बुनियाद पर उनको मुसलमान नहीं माना। नहीं, जब तक ये नहीं मानोगे डायरेक्ट
اللہ سنتا ہے، اس کو کسی وسیلے اور کسی سفارش کی ضرورت نہیں ہے، تب تک ہم تمہیں مسلمان نہیں مانیں گے۔ یہی تو ایک جھگڑا ہے ہمارے اور مسلمانوں کے درمیان، ایک مخصوص طبقے کے درمیان یہی چیز سمجھنے کی ہے۔ بس بزرگوں کی بزرگی کا انکار نہیں ہے، اللہ کی قسم تمہارے بزرگ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری ہیں، ہمارے بھی ہیں، نظام الدین اولیاء ہیں، ہمارے بھی ہیں۔ ارے تم تو کہتے ہو ہم بزرگوں کو نہیں مانتے، ارے ہم جب رام چندر جی اور کرشن جی کو بزرگ ماننے کے لیے تیار ہیں تو ان کو ہم بزرگ کیوں نہیں مانیں گے؟ کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا تم دوسرے دھرم کے بزرگوں کو برا نہ کہو ورنہ وہ تمہارے دھرم کے بزرگ کو برا کہیں گے، وہ تمہارے نبی کی شان میں گستاخی کریں گے۔ ہمیں دوسروں کے بزرگوں کا ادب و احترام کرنے کا حکم دیا گیا ہے میرے بھائیوں، پھر ہم کیوں بزرگوں کی توہین کرنے لگے؟ بس فرق اتنا ہے کہ تم یہ کہتے ہو ہم جس طرح مانتے ہو اس طرح مانو اور ہم اسی کو شرک کہتے ہیں، ہم کیسے مان سکتے ہیں؟ آج ہم سے ہندوستان کی ایک مخصوص پارٹی بھی تو یہی کہتی ہے، بندے ماترم کہو، یہی تو کہتی ہے، جن گن من ادھینایک جے ہے بھارت بھاگیہ ودھاتا، پڑھو ہندوستان میں رہنا ہے تو بندے ماترم کہنا۔ اور ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم یہ کہنے کے لیے تیار ہیں سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، لیکن یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے بندے ماترم۔ وہ کہتے ہیں کہ دھرتی کو ماں مانو، میں کہتا ہوں کہ ماں سے بھی بڑا میں نے مانا ہے، اس پوتر زمین پر میں اپنی پیشانی کو رکھ دیتا ہوں اور اللہ کے سامنے جھکا دیتا ہوں، اس مقدس زمین پر میں اپنے رب کے سامنے سجدہ کرتا ہوں۔ لیکن ماں نہیں کہہ سکتا، جب ہم اپنی سگی ماں کے سامنے سر نہیں جھکا سکتے تو پھر زمین کو ہم ماں کہہ کر اس کے سامنے سر کیوں جھکائیں؟ ہم زمین کو سجدہ نہیں کرتے، ہم اللہ کو کرتے ہیں۔ بندنا کے معنی ہوتے ہیں پوجا کرنا، عبادت کرنا، اور اسی سے بنتا بندے ماترم۔ ہائے دھرتی ماں میں تیری پوجا کرتا ہوں، ہائے دھرتی ماں میں تیری عبادت کرتا ہوں، میں عبادت تو اپنی سگی ماں کی نہیں کرتا ہوں، میں عبادت تو اپنے سگے باپ کی بھی نہیں کرتا ہوں، اور ماں باپ تو چھوڑو، عبادت تو ہم جناب محمد رسول اللہ کی نہیں کرتے ہیں، تو ہم زمین کی عبادت کیوں کریں؟ میرے بھائیو ہم سے یہ جملے مت کہلواؤ، لیکن تم سے زیادہ اس زمین کو مانتے ہیں۔ تم مر گئے، جلا دیے گئے، گنگا میں بہا دیے گئے، تمہاری لاش تو سری لنکا پہنچ گئی، بنگلہ دیش پہنچ گئی، پاکستان پہنچ گئی، امریکہ پہنچ گئی۔ ہم تو اسی وطن کی مٹی سے پیدا ہوئے، یہیں بڑے ہوئے، یہیں مرے، اور اسی وطن کی مٹی میں ہم سما گئے، ہم سے زیادہ وطن پرست تو نہیں ہو۔ اس 15 اگست کو، یہ 15 اگست جو گزری ہے، اس 15 اگست کو یوگی سرکار نے زبردستی باقاعدہ انتظام کے ساتھ میرے مدرسے میں 3 CID بھیجی، لکھنؤ کی اسپیشل برانچ، دیتے آؤ مولانا جرجیز کے مدرسے میں جن گن من ادھینایک پڑھا جاتا ہے کہ نہیں پڑھا جاتا، سارے مدرسوں میں پڑھا گیا، بہت سے مدرسوں نے مان لیا پڑھ رہا ہے جن گن من ادھینایک، جو ہے زبردستی۔ آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کو اچھی گورنمنٹ ملی ہے، ہم لوگوں سے پوچھو جو ایک عورت نہیں رکھ پاتے ہیں ان کو پورا اتر پردیش دے دیا گیا، جو ہاسپٹل کے اندر بچوں کو گیس نہیں پہنچا پا رہے ہیں، آکسیجن کی کمی سے ہاسپٹل میں بچے مر گئے، ان کو پورا UP دے دیا، وہ گئے بےچارے مدرسوں کے پیچھے پڑ گئے، جن گن من UP میں انیواریہ کر دیا، ضروری۔ ہمارے پاس آئے CID والے، ہمیں اسپیشل برانچ سے بھیجا گیا، اپنا کارڈ دکھایا، میں نے کہا بیٹھو، ناشتہ پانی کرایا، کارکرم ہوا، وہ تینوں بیٹھ گئے، رپورٹ لکھنے لگے، میرے مدرسے کے بچوں نے ترانہ پڑھا، اللہ میں اقبال کا وہی، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا۔ ہم نے بھی تقریر کی، دیش کی آزادی میں مسلمانوں نے کیا کردار ادا کیا، کتنے لوگ
इस जन हिंदुस्तान को आजाद कराने में हमारे उलमा का क्या किरदार, सब उन्होंने रिकॉर्ड किया। और कार्यक्रम खत्म हुआ तो कहने लगे मौलाना साहब, जनगण मन अधिनायक नहीं पड़ा, ये तो यूपी गवर्नमेंट ने अनिवार्य कर दिया है, तो आप पढ़वाइए ना ये। मैंने कहा कि आपने सुना नहीं? बोले नहीं हमने नहीं सुना, कहां पढ़ा गया? मैंने कहा ये जनगण क्या है? बोले देश की तारीफ में है, हमारे मुल्क की तारीफ में है कि आप देश से प्यार नहीं करते। मैंने कहा आपने सुना नहीं, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, अगर देश से प्यार नहीं होता तो ये क्यों पढ़ा जाता? नहीं, जनगण मन अनिवार्य है। मैंने कहा नहीं पढ़ूंगा, ना पढ़वाऊंगा। बोले मौलाना साहब हमको आपके लिए स्पेशल भेजा गया इस मदरसे के इंक्वायरी पर। मैंने कहा लिख दो, नहीं पढ़ाएगा, मुकदमा चलेगा और क्या होगा, चलाओ 10 साल 20 साल मुकदमा चलेगा, तब तक तो तुम्हारी सरकार भी बदल जाएगी, चलाओ मुकदमा। कहने लगे आप तो मौलाना साहब बहस कर रहे हैं, हम तो भाई मेहमान हैं आपके, हमको क्या है, लेकिन पढ़ देते तो अच्छा होता। मैंने कहा क्यों पढ़ूं? कहा योगी जी ने इसको अनिवार्य कर दिया। मैंने कहा एक सवाल मेरी तरफ से योगी जी से कर लेना। बोले क्या? मैंने कहा कि मैं इसलिए नहीं पढ़ रहा हूं क्योंकि इसमें हमारे प्रदेश का उत्तर प्रदेश का नाम नहीं है। बोले क्या? मैंने कहा इसमें 3-4 स्टेट के नाम है ना, जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भारत विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा, बस इतना है इसमें। हमने कहा हम तो यूपी में रहते, पहले यूपी घुसेड़ो तो पढ़ूंगा, नहीं पढ़ेगा, हमारे यूपी का नाम ही नहीं, हम क्यों पढ़े, हम तो नहीं पढ़ेंगे। आप ऐसी बात कर रहे, हमने कहा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान, तो पूरे हिंदुस्तान की तारीफ हो रही है, वो आपको गवारा नहीं है, और इसमें हमारे यूपी का नाम ही नहीं, हम क्यों पढ़े? पहले योगी जी से कहो कि तुम भी यूपी के मुख्यमंत्री हो, यूपी घुसेड़ो इसमें, अगर मुख्यमंत्री होके यूपी नहीं घुसेड़ सके। कहने लगे ये क्या बात रही है, क्यों? मैंने कहा मुगल सराय का नाम बदल सकते हो, जनगण मन में यूपी नहीं घुसेड़ सकते हो, कैसे तुम यूपी के मालिक हो, कैसे यूपी के मुख्यमंत्री हो? मैंने कहा फिर बिहार वाले कहेंगे, हम कहने लगा फिर बिहार वाले कहेंगे बिहार घुसेड़ो। मैंने कहा हम यही तो चाहते हैं कि हर प्रदेश वाला कहे कि इसने मेरा भी स्टेट घुसेड़ो, हम यही तो चाहते हैं। हंसने लगा और हंस के कहने लगा भाई मैं ये तो योगी से नहीं पूछ पाऊंगा, उसने लिख दिया कि मौलाना जर्जीस के मदरसे में सब कुछ पढ़ा गया, रिपोर्ट अच्छी बन गई। मैंने कहा झूठ लिख रहे हो? बोला यार ये सवाल कौन करेगा, लिख दे सब कुछ सही है। जब मैं ऐसा मुजरिम कहां मिलेगा जो अपने जुर्म को कबूल कर रहा है, नहीं पढ़वाया मैंने अपने मदरसे में जनगणमन, फिर भी उत्तर प्रदेश की सीआईडी ने लिखा जर्जी साहब के मदरसे में पढ़ा गया। मैं अपने जुर्म का इकबाल करता हूं कि हमने नहीं पढ़वाया, जो सजा देना दे, तेरे कानून में जो सजा है दे, हम उस सजा को भुगतने के लिए तैयार हैं। अगर यूपी घुसेड़ा जाएगा तो पढ़ूंगा, नहीं हम यूपी के रहने वाले, यूपी दाखिल करें। कहने लगा यार मौलाना साहब आप पंगा ले लेते हैं। मैंने कहा पंगा नहीं लूंगा, मैं सारे जहां से हिंदुस्तान पढ़ रहा हूं आपको गवारा नहीं है, जबकि हिंदुस्तान में पाकिस्तान शामिल नहीं है, लेकिन जनगण मन में पाकिस्तान आ रहा है, लगा रहा है। मैंने कहा पंजाब सिंध गुजरात मराठा, ये सिंध कहां है, हिंदुस्तान में है? दिखा कहां है सिंध, पाकिस्तान में है। हम पाकिस्तान का नाम ले ले तो देश द्रोही, तुम जनगण मन में घुसे रहे हो तो देशभक्त, हम पाकिस्तान चले जाए तो देश द्रोही, और मोदी जी बिरयानी खा के आ जाए तो सबसे अच्छा। मैंने कहा तुम लोगों ने नौटंकी बना के रख दी है। कहने लगा बस मत सुनाओ, लिख दिया भैया कुछ नहीं, सब पढ़ा गया, सब पढ़ा गया, अपने आप रिपोर्ट बना के पेश कर दी गई, ना ऐसे इंक्वायरी आई ना कुछ हुआ, सब पढ़ा गया, सीआईडी लिख रही सब पढ़ा गया, जबकि कुछ नहीं पढ़ा गया। मैं कबूल कर रहा हूँ हिंदुस्तान में, कबूल कर रहा हूँ, मैंने यूपी में भी कबूल किया, लेकिन जलसे की बात नहीं मानी जाती है, बात वही मानी जाती है जो सीआईडी और सीबीआई पेश करके लिखित तौर पे दे दे, वही बात। हाँ इन्होंने कहा पढ़ा गया तो पढ़ा गया होगा, हम जो कह रहे हैं वो हमारी बात नहीं मानी जाएगी,
हम कहेंगे हम मुजरिम नहीं, नहीं। अगर वो कहते हैं कि हाँ पाकिस्तान गया दिल, तो उसकी बात मानी जाएगी, तो उसकी ये भी बात मानी गई है, नहीं पढ़ाई ये सूरत है। देश से प्रेम हम भी करते हैं, शक की नजर मत डालो मेरे ऊपर। दुनिया में जितने भी नबी आए, सारे नबियों ने मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम लिया। मोहब्बत का सबसे बड़ा पैगाम हम आपको देते हैं। हम मुसलमान हो ही नहीं सकते जब तक के सारे नबियों पर ईमान ना आए। हिंदू धर्म का भी नबी नूह अलैहिस्सलाम है, जिसको मनु कहा गया। हमारा ईमान उनके ऊपर भी है। और 1,24,000 कमोबेश पैगंबर आए हैं। हिंदुओं में भी कोई ना कोई नबी आया है। हो सकता है श्री कृष्ण जी और रामचंद्र जी भी कोई नबी रहे हो, नाम चेंज कर दिया गया हो या ना बताया गया हो, तो हम क्यों किसी का इनकार करेंगे? हम मुमकिन के हो सकता है, लेकिन जब तक कंफर्म नहीं हम नबी नहीं मानेंगे। जब कंफर्म हो जाएगा तो हम नबी मान लेंगे। मेरे भाइयों, हम यही ईमान है, जितने भी नबी आए जब तक हम उनको एक्सेप्ट ना कर लें और स्वीकार ना कर लें, तब तक हम मुसलमान नहीं हो सकते। चलिए, ये नमाज क्या है? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह, ये क्या है? हम जो नमाज पढ़ते हैं, ये नमाज का शब्द क्या है? अरबी नहीं। हम अजान देते हैं तो कहते हैं हैया अलस सला। नमाज को अरबी में सलात कहते हैं, सला, आओ नमाज की तरफ। लेकिन नमाज का ये शब्द क्या है? नमाज अरबी शब्द नहीं है, नमाज उर्दू शब्द भी नहीं है। हिंदू भाइयों, अगर तुम यहां मौजूद हो तो सुनो, नमाज अरबी, फारस अरबी, उर्दू लफ्ज नहीं है। नमाज संस्कृत का शब्द है और ये दो शब्दों से मिलकर बना है, नम फिर अज, नम प्लस अज। नम के माना होते सर को झुकाना, और इसी से बना है नमस्कार, इसी से बना है नमस्ते। हम आपके सामने सर को झुका रहे हैं, नम के माना सर झुकाना, और अज मानी ईश्वर। आप अपनी डिक्शनरी देख लो, संस्कृत इनटू हिंदी, नम के माना सर झुकाना और अस के माना ईश्वर। नम को अस से मिलाएंगे तो पढ़ेंगे नमस, नम अस को जब नम को अस से मिलाएंगे तो पढ़ा जाएगा नमाज। अल्लाह के सामने सर को झुकाना, ईश्वर के सामने सर को झुकाना, हम इसीलिए उसको नमाज कहने लगे क्योंकि हम अल्लाह के सामने अपने सर को झुकाते हैं। हमने नमाज पढ़ी, इबादत की, सर झुकाया, हमने ईश्वर के सामने सर झुकाया, तो हमने इस लफ्ज को सलात के बजाय संस्कृत का शब्द दे दिया, हमने कह दिया नमाज। क्या आप मंदिरों में पूजा करने जाते हो और ईश्वर के सामने अपना सर झुकाते हो? क्या ईश्वर के सामने सर झुकाने को तुम नमाज कह सकते हो? तुम अपनी संस्कृत भाषा का शब्द कहने के लिए तैयार नहीं हो। जो धर्म अपने शब्दों से और अपनी भाषा से घृणा करता हो, वो हमसे प्यार कब करेगा? वो हमसे मोहब्बत कब करेगा? जो शब्द, जो आदमी, जो पंडित अपनी पूजा को संस्कृत में नमाज ना कह सके, अपनी भाषा का शब्द ना यूज कर सके, वो सलात कब कह देंगे? जो नमाज कहने के लिए तैयार नहीं। हमारा प्यार देखो, हमने सलात भी कहा, हमने नमाज भी कह दिया। हमारे इस्लाम ने हमें बताया कि तुम्हारे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि अल्लाह के सामने सर झुका रहे हो, और नमाज की मीनिंग भी यही है कि अल्लाह के सामने सर झुकाना। चलिए एक और प्यार की बात बताकर फिर मंत्र पढ़ता हूँ। आओ एक और प्यार की बात बताता हूँ, बड़े प्यार की बात तुम्हें बताता हूँ। हमसे पूछो मेरा धर्म क्या है, हम कहेंगे इस्लाम। योगी जी से पूछता हूं बताओ तुम्हारा धर्म क्या है, योगी जी कहेंगे हिंदू। हम कहेंगे योगी जी झूठ बोल रहे हो, हिंदू कोई धर्म ही नहीं है। और अगर तुमने अपनी मां का अगर शुद्ध और हलाल दूध पिया है तो हिंदू शब्द दिखाओ कहां है। बड़े बड़े पंडितों ने मान लिया है कि हिंदू धर्म का नाम नहीं है, हिंदू धर्म का नाम है ही नहीं, इसलिए ये मानना पड़ता है कि हाँ,
सब कह रहे हैं, अब योगी जी भी मोदी जी सब कहते हैं ना हिंदू धर्म का नाम नहीं, हिंदू तो एक परंपरा चली आ रही है, है? बस वो हिंदू हो पड़ गई, वरना धर्म हिंदू नहीं है। धर्म का नाम है सनातन धर्म। अब योगी जी, मोदी जी, बाबा राम रहीम, मासाराम, शंकराचार्य सब कहेंगे हमारे धर्म का नाम है सनातन धर्म। अब हम कहते हैं प्यार वाली बात देखो, प्यार वाली बात देखो, हमसे कोई पूछता तुम्हारा धर्म, हम कहते इस्लाम। इसकी मीनिंग है शांति वाला, सलामती वाला धर्म। अब कोई सनातन का माना पूछे, सनातन की मीनिंग भी होती है शांति वाला धर्म, सलामती वाला धर्म। अब कोई हमसे कहे क्या तुम इस्लाम को मानते हो, हम कहेंगे हाँ। क्या तुम अपने नाम, अपने धर्म को सनातन धर्म कह सकते हो? मौलवी जल्दी उठकर कहेगा हमारा धर्म ही सनातन धर्म है, हम ही सनातन धर्म को मानते हैं, हम ही शांति वाले और सलामती वाले धर्म को एक्सेप्ट करते हैं। चलो हम इस्लाम को थोड़ी देर के लिए हटा देते हैं, हमारे धर्म का नाम है सनातन धर्म। चलो हमने कह दिया, हिंदू भाइयों आओ तो कदम आगे बढ़कर प्यार की बात हमसे करो, क्या तुम भी अपने धर्म को इस्लाम कहने के लिए तैयार हो? हम कहने के लिए तैयार है सनातन धर्म, क्या तुम भी अपने धर्म को इस्लाम कहने के लिए तैयार हो? योगी जी की अम्मा मर जाएंगी लेकिन नहीं, मोदी जी की अम्मा मर जाएंगी लेकिन नहीं। आओ प्यार की बात कौन कर रहा है, इंसानियत की बात कौन कर रहा है, हमसे सीखो। ये बातें सिर्फ हम बिहार और बंगाल ही में नहीं बोलते हैं, ये बातें हम यूपी में लखनऊ में भी बोलते हैं, और कल मैं लखनऊ ही में हूं, योगी की छाती पे चढ़ गया, कल वही प्रोग्राम है मेरा, सुबह 8 बजे की फ्लाइट है। तो मेरे भाइयों अब तसव्वुर करिए आप, ये बातें सिर्फ मैं ही नहीं बोलता हूँ, यहाँ तो बहुत स्पीड कम रहती है ताकि बंगला है आप लोग थोड़ा समझ सके मेरी बात, इसलिए हम स्पीड कम, वहां तो स्पीड हम बढ़ाते हैं, एकदम राजधानी चलाते हैं। पत्रकार और पेपर वाले वहां मौजूद होते हैं, मीडिया मौजूद होती है, लिखो और नोट करो। तो मेरे भाइयों हम अपने धर्म को सनातन धर्म कहने के लिए तैयार हैं, क्या तुम इस्लाम कहने के लिए तैयार हो? नहीं। अब देखिए सनातन धर्म के अंदर चीजें कितनी हैं और इस्लाम के अंदर चीजें कितनी हैं। सनातन धर्मम पंचम वस्तु अस्ति प्रथमा वस्तु एकम ब्रह्मादित द्वितीय वस्तु साष्टांग कर्तव्य तृतीय वस्तु दानं दीक्षिता चतुर्थ वस्तु वृद्धारी पंचम वस्तु तीर्थयात्रा कर्तव्य स्नानम गंगा जलेश भवति स्नानम कर्तव्य पापम नाश भवत। आप तो सुन लिए, हमसे पूछो याद कैसे किया। सनातन धर्मम पंचम वस्तु अस्ति, कृष्ण जी कह रहे हैं महाभारत के अंदर, हाय अर्जुन जब तक ये 5 काम नहीं करोगे सनातन धर्मी नहीं माने जाओगे। हाय अर्जुन, सनातन धर्म में एंट्री करना है, दाखिल होना है तो 5 काम करो। क्या करें? अर्जुन ने पूछा क्या करें, अल्लाह के नबी ने कहा प्रथमा वस्तु, कृष्ण जी ने कहा प्रथमा वस्तु, अल्लाह के नबी इसलिए निकल गया क्योंकि अल्लाह के रसूल ने भी पहली चीज यही बताई, प्रथमा वस्तु पहली चीज। कहीं होटल हो या प्यास बात तो पानी गर्म करा, इतना गर्म हो कि चाय की तरह हो तो आप पीते नहीं, जला असल में शीत बहुत ज्यादा पड़ रही है ना, या चाय ही मिल जाए, या चाय हो और दूध में मिल जाए, चाय हो, चाय हो, लाल हो, दूध वाली हो, जो भी हो, या पानी गर्म हो, जो भी। प्रथमा वस्तु पहली चीज, कृष्ण जी क्या कहते हैं सुनिए, वो अपना काम हो रहा है आप इधर देखिए, प्रथमा वस्तु पहली चीज एकम ब्रह्मादित्य नास्ते निनास्ते किंचन, पहली चीज। हाय अर्जुन, इस बात को एक्सेप्ट कर लो, इस ब्रह्मांड का रचयिता और रचनाकार एक है, इस दुनिया का बनाने वाला एक है, द्वितीय नास्ते दूसरा नहीं, नेह बिल्कुल नहीं, ना ना कतई नहीं,
किंचन जरा सा भी नहीं, उसी की पूजा करो, उसी की भक्ति करो। यहां पहली चीज नबी अकरम ने क्या फरमाया, बुनियाद इस्लाम वाला खम्स, इस्लाम की बुनियाद पांच चीजों पर है। कृष्ण जी ने क्या कहा, सनातन धर्म में आना है तो पांच काम करो। बुनियाद इस्लाम वाला खम्स, इस्लाम की बुनियाद पांच चीजों पर है। शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, पहली चीज इस बात की गवाही दो, इस बात को एक्सेप्ट करो, अल्लाह के अलावा कोई पूजा योग्य नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। इधर पहली चीज एक ब्रह्मा द्वितीय नास्तिक। चलिए हिंदू भाइयों, एक और प्यार की बात तुमसे करता हूं, कहीं एक कदम आपको आगे बढ़ाओ। कुरान ने कहा है तुम सबका कलमा एक है, सबका कलमा एक है, ये अल्लाह ने कहा है। कुल या अहलल किताब तआलौ इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, आए नबी ऐलान कर दो, आए किताब वालों, अल्लाह ने जिनको आसमानी किताबें दी, आए अहले किताब, आए यहूदियों, आए ईसाइयों, आए किताब वालों, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है, वो तुम्हारा भी कलमा हमारा भी, तो कलमा एक है। दूसरा सेंटेंस बदलता रहा नबी के हिसाब से, लेकिन मूल मंत्र कभी नहीं बदला। आदम आए तो क्या क्या था कलमा, ला इलाहा इल्लल्लाह। नूह आए तो कलमा क्या था, ला इलाहा इल्लल्लाह। नबी के हिसाब से लफ्ज बदलता गया, ला इलाहा इल्लल्लाह नूह रसूलुल्लाह। इब्राहिम आए, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम रसूलुल्लाह। मूसा आए तो ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा रसूलुल्लाह। ईसा आए तो ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रसूलुल्लाह। जब मोहम्मद आए तो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। दूसरा जुज बदलता रहा, जिस जमाने में जो नबी आया उसका नाम लिया जाता रहा, लेकिन मूल मंत्र में कहीं तब्दीली नहीं आई, मूल मंत्र कभी नहीं बदला। इसलिए हिंदुओं का भी मूल मंत्र यही है, एकम ब्रह्मादित्य नास्ते ने नास्ते किंचन, एक ही ब्रह्मा इस दुनिया का बनाने वाला, उसी की पूजा करो, उसी की इबादत करो। हिंदू भाइयों लो, अगर कोई हमसे ये कहता है कि तुम हिंदी में संस्कृत में कलमा पढ़ो अपना, तो हम अपना कलमा हिंदी और संस्कृत में पढ़ते हैं, एकम ब्रह्मा द्वितीय नास्ते ने नास्ते किंचन, हम काफिर नहीं होंगे, हम नास्तिक नहीं होंगे, हम इस्लाम में रहेंगे, हम इस्लाम ही में कायम रहेंगे, हम मुसलमान ही कहलाए जाएंगे, हमने तुम्हारा मंत्र पढ़ लिया, तुम्हारी किताब का कलमा पढ़ लिया, एकम ब्रह्मा द्वितीय नास्ते ने नास्ते किंचन, इसलिए कि इसका तर्जमा वही है जो ला इलाहा इल्लल्लाह का है, हमने पढ़ लिया है। अगर तुम हमसे प्यार करते हो और तुम्हें मोहब्बत है, तो जरा अपने कलमे को अरबी में पढ़ के दिखाओ, ला इलाहा इल्लल्लाह कह के देखो, तुम मुसलमान हो, ला इलाहा इल्लल्लाह। अरे मोदी की तो चीख निकल, पूरी दुनिया कहेगी लो ये भी अरब से पैसा पा गया, ये भी मुसलमान, लो मोदी जी हमने कलमा पढ़ा है संस्कृत में, एकम ब्रह्मादित्य नास्ते ने नास्ते किंचन, अपनी माँ के बेटे हो हमें पंडित कह के दिखाओ, नहीं कह के दिखाओगे। और तुमने कहीं पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह, तो तुम्हारी कौम अभी तुम्ही को कहेगी मुल्ला हो गया। और मुलायम सिंह ने गोलियां चलवाई थी कार सड़कों पर, तो लोगों ने क्या कहा था, मुल्ला मुलायम सिंह कहा था, यही हाल होगा तुम्हारा भी। हमें आज तो कोई पंडित कहता ही नहीं, जबकि पंडितों से ज्यादा मंत्र मैं पढ़ता हूं, क्यों नहीं कहा जाता, नहीं कहोगे हिम्मत नहीं है। मंदिर मस्जिद का मसला छोड़ दे रहे हैं, महाराष्ट्र से लोग आ रहे हैं, इस मर्तबा मोदी जी की भी खड़िया खड़ी हो रही है, वो कह रहे हैं कि बहुत हो चुका, यूपी में भी तुम्हारी सरकार, दिल्ली में भी तुम्हारी सरकार, बताओ मंदिर कब बनेगा, अब बताओ मंदिर, तारीख दो, मंदिर वही बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे, मंदिर वही बनाएंगे, तारीख नहीं बनाएंगे, बताएंगे। योगी जी बहुत दूर जाने की जरूरत नहीं, एक घंटा मुझसे डिबेट करिएगा, खुलेआम चैलेंज देता हूं,
लेकिन बंद कमरे में नहीं, तुम भी टीवी पे आओ, हम भी टीवी पे आए, पूरा देश देखे, पूरा भारत देखे। तुम मंदिर पे डिवाइड कर लो, मस्जिद पे कर लो, इबादत पे कर लो, पूजा पे कर लो, किसी चीज पे डिबेट कर लो, आओ खुला चैलेंज देता हूं। तुम मंदिर मस्जिद के नाम पर लोगों को लड़ाते हो, मैं तुम्हें डिबेट में साबित कर दूंगा कि कृष्ण जी भी 5 वक्त की नमाज पढ़ा करते थे, और तुम्हें हां हां कहना पड़ेगा। हां पढ़ते थे। मसला यह है कि नमाज मुसलमानों की उस पूजा का तसव्वुर तुम्हारे दिल में आ गया है कि मुसलमान जो उठा बैठा करता है ये नमाज है। यही नमाज को हम साबित कर देंगे कि कृष्ण जी भी यही करते थे, वो सजदा भी करते थे, वो रुकू भी करते थे, वो सूरह फातिहा भी पढ़ते थे, वो 5 टाइम की नमाज पढ़ते थे। इतना ही नहीं, मैं ये भी साबित कर दूंगा तुम्हारी गीता से कि वो हिरण की खाल को दबाकर देकर पाक साफ करके उसी की खाल को जाय नमाज बनाकर हिरण की खाल का नमाज पढ़ते थे। हम साबित करेंगे। आओ ये जी न्यूज वाले बेवकूफ, पता नहीं कहां के मुल्ला मौलवी पकड़ लाते हैं मोदी के एजेंट, डिबेट सब मोदी वाले बोलते हैं। हमें लाओ, और जी न्यूज वाले को लेटर लिखा, फोन किया, सब कुछ बोले तुम्हें नहीं लाऊंगा, तुम्हें नहीं लूंगा। क्यों नहीं लेते हो तुम भाई, तुम्हें डिबेट दिखाना है तो मुझे लो, बोले तुम्हें नहीं लूंगा। उन्हीं को लो जिनको मोदी की तरफ से पैसे मिलते हैं, बस वही। और यकीन मानना, जितने मौलवी आते हैं उस डिबेट में सब पैसे लेते हैं, और पैसे लेकर सब ऐसी बात बोलते हैं जिससे मोदी जी नाराज ना। हमें जिस दिन डिबेट में डाल दिया उसी दिन मैं मोदी जी से पहला सवाल ये करूंगा, 7 चक्कर क्यों लगाए जाते हैं जब तुम्हारे यहां निकाह होता है, शादी होती है तो 7 चक्कर क्यों लगते हैं? क्योंकि गीता में साफ लिखा है, वहां 7 चक्कर इसलिए लगाए जाते हैं क्योंकि हिंदू धर्म में 7 जन्म माने जाते हैं, और हर एक चक्कर में यह कहा जाता है हम 7 चक्कर के अंदर तेरे दुख सुख में तेरे साथ ही रहेंगे। ये पत्नी से कहा जाता है, 7 चक्कर पति पत्नी जो 7 चक्कर लगाते हैं अग्नि को साक्षी मान के, उसमें यही कहा जाता है कि हम 7 जन्मों में दुख सुख में तुम्हारे साथ ही रहेंगे, हमारे ऊपर कितनी मुसीबतें आए हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, तुम्हारे ऊपर कितनी मुसीबतें आए तुम हमें न छोड़ना, ये दुख दर्द में मुसीबतों में हम तुम्हारा साथ देंगे। मोदी जी तुमने कितने चक्कर लगाए थे जो बीच में अपनी दुल्हन को छोड़ दिया, अपनी पत्नी को छोड़ दिया, 7 चक्कर तुमने लगाए थे या नहीं लगाए थे? अगर लगाए थे तो बीच में उस बिचारी को क्यों छोड़ा, उसको कौन से जन्म की सजा दे रहे हो? हम यही सवाल करेंगे सबसे पहले। और देखे पत्रकार मीडिया वाला जो बीच में बहुत घूमता है ना, वो देखे क्या जवाब देता है, कहने लगे सांप की बिल में हाथ नहीं डालना चाहिए। कायनात की अभी किसी ताकत ने, किसी भी चीज ने, किसी भी पैसे और दौलत ने मौलवी जगजीत के ईमान को खरीदने की कोशिश नहीं की है। मेरे भाइयों एक बार डिबेट में बिठा दो, मैंने मिन्नतें की, समानतें की, सब कुछ किया, लेकिन मुझको नहीं ले जाया गया। ये 3 तलाक का मसला आया, सुप्रीम कोर्ट में आया, मैंने कहा मुझे बुलाओ, नहीं बुलाया गया, नहीं ले जाया गया। मेरे भाइयों मंदिर मस्जिद का मसला उठ रहा है, मैंने कहा मुझे ले लो, एक बार डिबेट में ले लो, मैं देखना चाहता हूं। योगी जी चलो हम मंदिर तैयार हैं, लेकिन हमें साबित तो कर दो कि पहले वो मंदिर था, और साबित तो कर दो कि पूजा वही है तुम करते हो, साबित तो कर दो। हम तो बताएंगे कि हम कृष्ण जी की पूजा करना चाहते हैं। चलो तो कृष्ण जी क्या करते थे, पढ़िए श्रीमद् भागवत गीता अध्याय 6 मंत्र 10। योगी उज्जीत सतत महात्मानं रहसि स्थितः एकाकी यच्च तात्मा निराशीर परिग्रह। अब नाम भी आ रहा है तो योगी श्रीमद् भागवत गीता में, और ये उल्लू का पट्टा समझेगा कि मेरा नाम आ रहा है, हालांकि इसका नाम नहीं आ रहा है, ये तो संस्कृत का एक मंत्र भी नहीं जानता, ये तो गधा है बेचारा, पढ़ा लिखा तो है नहीं, घर से भागा हुआ था, कहीं चुन गया, उठा के कहीं परवरिश हो गई, संन्यास लेके बैठ गया, एक मंदिर का पुजारी बन गया, पूरा प्रदेश इस गधे को दे दिया। मैं इसलिए कह रहा हूं यूनान को जब फतह कर लिया गया, यूनान जब फतह हुआ तो सिकंदर आजम यूनान को कब्जा कर लेता है,
सिकंदर आजम के डर से सारे लोग यूनान छोड़ के भाग रहे हैं और सिकंदर आजम की फौज यूनान पर कब्जा कर रही है। सिकंदर ने देखा यूनान में एक आदमी जमीन के ऊपर लेटा हुआ है, कच्ची जमीन पर लेटा है। मुसलमानों बहुत बड़ी बात कह के जा रहा हूं, हो सकता है कि फिर मुकदमा चल जाए मेरे ऊपर, मुझे टेंशन नहीं है, दीदी है यहाँ संभाल लेगी। भाई मुकदमा यही तो दर्ज होगा मेरा, भाई जहां का मामला वही तो दर्ज होगा, यहां अगर केस होगा तो यहां तो निपट जाएगा, मुझे पूरी उम्मीद है। अब सुनिए, सिकंदर आजम उस गरीब आदमी को देखता है कि लेटा हुआ है, सब लोग तो मेरे डर से भाग रहे हैं लेकिन ये आदमी लेटा है और जमीन पर लेटा हुआ है। सिकंदर आजम गया और उसको एक लात मारी, उस गरीब आदमी उठ, ए मोटा क्या है, मुझे जानते हो? नहीं। अरे तुम्हारा बादशाह भाग गया, मैंने यूनान पे कब्जा कर लिया, मैं सिकंदर हूं, आपके इस मुल्क का हाकिम हूं मैं, सब भाग रहे डर से और तुम यहां लेटे हुए आराम से, जाओ अपने घर में जाओ नहीं तो हमारे फौजी जिसको देखेंगे मार देंगे। कह लगा ठीक है मैं जा रहा हूं, मेरा बादशाह कहां गया? कहा तेरा बादशाह तो भाग गया, फरार हो गया, पकड़ा जाएगा तो फांसी दे दी जाएगी। अब ये हुकूमत मेरे हाथ में आ गई। उस गरीब आदमी ने यूनान के उस बादशाह से क्या कहा जिसने कब्जा कर लिया? उसने कहा हुकूमत करना तो हाकिम का काम होता है और तुमने तो मुझे लात मारा, लात मार के उठाया, और लात मारने का काम तो हाकिम का नहीं होता है, वो तो गधे का होता है। फिर उसने गरीब आदमी ने कहा आए सिकंदर, मेरे मुल्क पर एक गरीब आदमी, मेरे मुल्क पर किसी सच्चे इंसान की हुकूमत नहीं आई है बल्कि अल्लाह ताला ने ऊपर वाले ने मेरे मुल्क को किसी गधे के हवाले कर दिया, अब इस मुल्क का ना ही मालिक है। सिकंदर ने उसकी बात सुनी, उसकी आंखों में आंसू आ गए और उसने उसको माफ तो कर दिया लेकिन उस दिन से उसने लोगों को लात मारना छोड़ दिया। समझ गया, अच्छे लोग इबरत हासिल कर लेते हैं। 2019 करीब है, चुनाव बिल्कुल सर पे है। मुसलमानों अगर तुम इत्तेफाक और इत्तेहाद के साथ एक प्लेटफॉर्म पे नहीं आए तो यकीन मानिए आज का ये जो हमारे देश का हुक्मरान बना बैठा है ये भी दलितों को लात मार रहा है, ये भी मुसलमानों को लात मार रहा है। उसने तो एक आदमी को लात मारा तो गधा कहलाया, इसने तो दलितों को लात मारा, इसने तो मुसलमानों को लात मारी, इसने तो सिर्फ अंबानी और बड़े बड़े लोगों को फायदा पहुंचाया, इसने GST लगाकर गरीबों की जेब से पैसे काटे, इसने गरीबों को गरीब कर दिया, अमीरों को अमीर कर दिया। अगर 2019 में आप नहीं संभले तो इस देश का हुक्मरान फिर किसी गधे को बना दिया जाएगा, फिर हमारे भारत का की हुक्मरानी फिर किसी गधे के हाथ में दे दी जाएगी। अगर चाहते हो कि इस देश की हुक्मरानी किसी गधे के हाथ में न जाए तो आपको इज्तिमाइयत का सबूत, आपको इत्तेफाक और इत्तेहाद का सबूत देना पड़ेगा। हो सकता है केस चल जाए हमें गधा का, हमने ये थोड़ी कहा नरेंद्र मोदी गधा है, हमने नाम लेके थोड़ी कहा है तो जो हमारे ऊपर केस करोगे। राहत इंदौरी कितना बड़ा शायर है, कितना बड़ा शायर है, उसने कहा देश का प्रधानमंत्री चोर, उस पर केस हो गया। जब वो जज के सामने आया जिस दिन सजा सुनाई जानी थी तो जज ने उससे पूछा कि भाई तुमने प्रधानमंत्री को चोर क्यों कहा, कहा है कि नहीं कहा, हमारा मुशायरे में ये जुमला मौजूद है। उसने कहा मैंने कहा है, कहा कि आपको मालूम नहीं इतने बड़े सर्वोच्च पद पर जो आदमी हो उसको आप चोर कहेंगे तो क्या सजा होनी चाहिए आपकी? उसने कहा सजा सुना ही नहीं सकते। कहा क्यों? कहा मैंने ये कहा कहा है अपने मुशायरे में कि हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री चोर है, मैंने कहा कि देश का प्रधानमंत्री चोर, किस देश का ये नहीं बताया, वो पाकिस्तान का भी हो सकता है, वो इंग्लैंड का भी हो सकता है, वो अमेरिका का भी हो सकता है, मैंने ये नहीं कहा कि मेरे मुल्क भारत का प्रधानमंत्री चोर है। जज ने कहा सुनाओ जरा मुशायरा, सुनाया वो मोबाइल में तो कहने लगा हाँ वाकई तूने ये तो नहीं कहा भाई साहब। तो आप ये नहीं कह सकते हो, आप
मेरे ऊपर किस बुनियाद पर केस करोगे? मैंने तो यूनान की एक मिसाल दी है, लात मारने के काम गधे के होते हैं। बस मुसलमानों एक हो जाओ, वरना फिर किसी गधे की हुकूमत हमारे ऊपर आ जाए। आपसे यही विनती कर सकते हैं, बस और क्या करें। योगी उज्जीव सनत महात्मानम, जब ईश्वर की पूजा करने खड़े हो जाओ तो पूरे शरीर का योग कर लो। हिंदू धर्म में पूरे शरीर का योग नहीं होता पूजा में। ओम भूर्भुवः स्वः, बस पूरे शरीर का योग सिर्फ नमाज में होता है। खड़े हैं, रुकू में है कमर का, सजदे में है पैर मुड़े हुए हैं, उंगलियां किबले की तरफ हैं, नसों का खिंचाव हो रहा है, रगों से खून दौड़ रहा है, और सजदा एक ऐसी कैफियत है कि दिमाग की सारी रगों नसों में खून का सर्कुलेशन दौड़ जाता है और आपका दिमाग, आपका माइंड फ्रेश हो जाता है, दिमाग की रगें खून से सैराब हो जाती हैं और ब्लड प्रेशर का मरीज सही होने लगता है, टेंशन और फिक्रें उसकी दूर होने लगती हैं, क्योंकि दिमाग में खून का सर्कुलेशन जितना पहुंचना चाहिए वो आप खड़े हैं काम कर रहे नहीं पहुंच पा रहा है, सजदे की हालत में खून का सर्कुलेशन दिमाग तक पहुंच जाता है। तो ये नमाज के फायदे हैं, नमाज के। योगी उज्जीव सतत महात्मा, योगी बन जाओ, लखनऊ वाले नहीं, नमाज पढ़ो तो पूरे शरीर की योग कर लो, पूरे शरीर का एक्सरसाइज हो जाना चाहिए। युज्जीव सतत महात्मानम, और बराबर करना ऐसा, कभी न छोड़ना ना से स्थिता, जिस दिन छोड़ोगे धर्म से हट जाओगे। मंतर कसलात मुतअम्मिदन फकत कफर, जिसने कसद अनजान बूझकर नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया। एकाकी एक चत्तात मंदिरा शिर प्रग्रह, एक अल्लाह के सामने खड़े हो जाओ, एकाकी एक ईश्वर के सामने खड़े हो जाओ। आत्मा इधर उधर मत देखो, अपनी आत्मा को अल्लाह के सामने, अपनी आत्मा को वहीं लगा दो। आदमी खड़ा है इधर उधर नहीं देख सकता, नमाजी में है इधर उधर नहीं देख सकता। यह चत्ता आत्मा निराशीर परिग्रह, आत्मा को उसी की तरफ लगा दो, यानी कुछ और ना सोचो, सिर्फ नमाजी के बारे में सोचो। निराशीर सबसे निराश हो जाना, परिग्रह ऊपर वाले से नाराज मत होना। और जब तुम ये पूजा करने लगो तो क्या पढ़ो, अग्नि मीले प्रारंभ करता हूँ, शुरू करता हूँ अग्नि अल्लाह के नाम से। हम लोग क्या पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से। महिदे वस्य सवितु परिष्टुति, महान है हमारा वो देवता सवितु, सारी की सारी परिष्टुति जिसके लिए प्रशंसाएं हैं, तारीफ है, महान है हमारा वो देवता जिसके लिए सारी की सारी तारीफ है। हम क्या पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए है। बसुर दयामाना, वो बड़ा दयालु और कृपालु है। अर रहमान रहीम, वो बड़ा मेहरबान इंतहाई रहम करने वाला है। उसके बाद तुम पढ़ो ना, हाय अल्लाह ईश्वर हमको सुंदर रास्ते पर चला, नए सुपर थराय आसमान जिससे हम नजात पा सके, हम कामयाब हो सके। हम क्या पढ़ते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हाय अल्लाह हमको सीधे रास्ते पे चला, सीधा रास्ता सुंदर पथ, सुपर सुंदर रास्ता, सीधा रास्ते पे चला। अरे कृष्ण जी सूरह फातिहा भी पढ़ रहे हैं और बता भी रहे हैं, हाय अर्जुन सूर्य फातिहा पढ़ो, ये मंत्र पढ़ो। अब आप खुद देख लीजिए कृष्ण जी क्या पढ़ रहे हैं, और कहते हैं पंचम समय कर्तव्य, ये काम पांच टाइम किया करो। हिंदू धर्म में पूजा सिर्फ दो ही टाइम होती है, सुबह शाम। कृष्ण जी कह रहे पंचम समय कर्तव्य, ऐसा पांच टाइम किया करो। मिर का चरम जमीन पाक ना मिले तो मृग मानी हिरन, और चर्म मानी चमड़ा, हिरन के चमड़े को बिछा लो, हिरन की खाल को बिछा लो, और उसी पर तुम नमाज पढ़ लो, उसी पर पूजा करो। इतनी जबरदस्त चुनौती, सूरह फातिहा भी मौजूद, नमाज भी मौजूद, साष्टांग दूसरी चीज यहां कृष्ण जी ने जो बताई है अर्जुन को, साष्टांग कर्तव्य। ये साष्टांग क्या है, आठ अंगों को जमीन पर रखो, साष्टांग का माना आठ अंग जमीन पर,
ये आठ अंग रखे जाते हैं, आठ अंग, नाक माथा एक, नाक दो, माथा एक, नाक दो, दो हाथ कितना हुआ चार, दोनों पैर का घुटना कितना हुआ छह, और दोनों पैर कितना हुआ आठ। साष्टांग करो, आठ अंगों को जमीन पर रखो, यानी सजदा करो, जुज बोलकर कुल मुराद यानी नमाज पढ़ो। ये दूसरी चीज वेदों में क्या आई है, कृष्ण जी ने क्या कहा, पहली चीज एक अल्लाह की इबादत, दूसरी चीज नमाज। हमारे अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, व इकामुस्सलाह, नमाज कायम करो। तीसरी चीज वेदों में क्या है, दानम दीक्षिता, दान दो। हिंदू धर्म में भी दान दिया जाता है, खैरात किया जाता है, लोग 200 रुपए 200 रुपए 300 रुपए, मुसलमानों में भी दान है ज़कात। व इताउज़ ज़कात, ज़कात अदा करो, लेकिन ज़कात फर्ज है। हिंदू धर्म में ज़कात नहीं है, सिर्फ दान है। 1,000 रुपए 2,000 रुपए 5,00,000 रुपए भी तुम्हारे पास हो, 100-200 दे दो, काम चल गया। नहीं, इस्लाम में ऐसा नहीं है। इस्लाम में 2.5% लिया जाएगा, 100 रुपए में 2.5 रुपए, 40 रुपए में 1 रुपया, 100 रुपए में 2.5 रुपए, 1,000 में 25 रुपए, 1,00,000 में 2.5 लाख रुपए, अगर आप साहेब इस्तेदात है तो। गौर करो कितना लिया जाएगा, गरीबों में दिया जाएगा। तीसरी चीज उधर भी दान, इधर जकात। व्रतधारी, चौथी चीज कृष्ण जी कह रहे रोजा रखो, व्रत उपास त्याग ना, ईश्वर के लिए खाना पीना छोड़ो। हिंदुओं ने खाना तो छोड़ दिया, पीना नहीं छोड़ा, और खाने में भी क्या छोड़ा, रोटी नहीं खाएंगे, चावल नहीं खाएंगे व्रत में, दाल नहीं खाएंगे, सब्जी नहीं खाएंगे, अन्न नहीं खाएंगे, और सब खाएंगे दूध पिएंगे। उन्हें क्या, दूध है, रोजा व्रत रखो, दूध पी सकते हो, जूस पी सकते हो, फल खा सकते हो, अन्न ना खाओ, चावल दाल रोटी ना खाओ। और एक बार मैं ट्रेन में रोजा खोलने का टाइम हुआ तो सब लोग होते बेचारे मोहम्मद खोलने लगा, रोजा खोल लिया, नमाज नमाज पढ़ ली, जमाती लोग अल्लाह का शुक्र हर जगह मिल जाते हैं, कहीं ना कहीं ट्रेनों में सबसे ज्यादा मिलते हैं, और हमसे ज्यादा तो किसी को मिले ही नहीं होंगे, दोस्ती भी हो जाती है, नमाज भी पढ़ने का मौका मिल जाता है जमात के साथ। तो मेरे भाइयों, जब वहां पहुंचे, रोजा खोला, जमात हो गई, नमाज पढ़ ली, बैठ गए अपनी कुर्सी पर, अपनी बर्थ पर, तो एक हिंदू कहने लगा, आप लोगों ने सुबह से कुछ नहीं खाया था ना? जी बहुत हार्ड रोजा है। मैंने कहा जी कैसे रख लेते हैं, हमने कहा आसानी ऊपर वाला करता है आसानी, वही रोजा फर्ज किया तो हिम्मत भी वही देता है। हमने कहा आप लोग तो नहीं रख पाएंगे ना, ओ ऐसा रोजा कुछ भी नहीं खाओ कुछ भी नहीं पियो, हमने कहा ऐसा रोजा तो आप लोग नहीं रख पाएंगे। हमने कहा तुम्हारी तरह अगर रोजा हमारे यहाँ होता तो हम तो 12 महीने रख लेंगे। 12 महीने रख लोगे, हमने कहा हाँ। तो कहता है कि कहना बहुत आसान है लेकिन नहीं रख पाएगा कोई आदमी। तो दो मुसलमान और जो हमारे पास बैठे थे बर्थ पर, वो कहने लगे कि इनके यहाँ रोजा कैसे है। मैंने कहा बड़ी आसानी है। बोला कि क्या आसानी है। मैंने कहा रोटी ना खाओ, चावल ना खाओ, दाल ना खाओ, सब्जी ना खाओ, लेकिन फल सब खा सकते हो, सेब केला मौसमी जूस सब पी सकते हो। कितनी आसानी। मैंने कहा अब बताओ, मैं अगर ऐसा रोजा हो तो हम लोग 12 महीने रख लेंगे या नहीं रख लेंगे। वो कहता ये तो बहुत आसानी हो गई, हमको बीच में सिर्फ 2 बीड़ी पीने का मौका मिल जाए तो हम पूरा महीना रख लेंगे, पूरा 12 महीने रख लेंगे, हमसे बीड़ी नहीं छूटती। वो कहता इससे मौलाना साहब, हमसे कह रहा मौलाना साहब कोई हदीस ढूंढो भाई। हमने क्या इंटरवल हो जाया करे, हमने किस बात का, एक बीड़ी 11 बजे और एक बीड़ी 4 बजे शाम को, बस 2 बीड़ी पीने का मौका मिल जाया करे, हम 12 महीने रोजे रख लेंगे। शरीयत मेरी बात की है, बड़ा हदीस मजाक कर रहा हूं। तो मैंने उस पंडित से कहा देखा पंडित जी बीड़ी नहीं छूटती है, बस अगर 2 बीड़ी पीने का मौका मिल जाए तो 12 महीने रख लेगा। सोचो सेब और केले खाने का मौका मिल जाए तो 12 महीने रखेगा। आपकी बड़ी हिम्मत है, आप लोग कैसे रखें। ये हिंदुओं में भी रोजा है, लेकिन रोटी ना खाओ, सब्जी ना खाओ, चावल ना खाओ, लेकिन फल सब खा सकते। तो चौथी चीज इधर भी रोजा है, इधर भी रोजा।
पांचवी चीज तीर्थ यात्रा कर्तव्य, पांचवी चीज थोड़ी सी समझिएगा, क्योंकि अभी तक तो पता ही नहीं चला, इबादत मिल गई, नमाज मिल गई, सभ्यता मिलती चली गई, तीसरी चीज आखिरी चीज के लिए जोर लगाना पड़ेगा दिमाग पर। तीर्थ यात्रा कर्तव्य, किसी पवित्र शहर चले जाओ तीर्थ यात्रा करने के लिए, हिंदू अपना शहर छोड़कर वहां चला जाता है जो पवित्र शहर है, और हिंदू धर्म में उस शहर को पवित्र माना जाता है जहां गंगा जल हो, जहां गंगा हो। जैसे हम लोगों के यहां, हमारे यहां तो नहीं, लेकिन आमतौर पर उस शहर को लोग मुकद्दस मान लेते हैं जहां कोई बड़ा बुजुर्ग पैदा हुआ हो, जैसे बरेली शरीफ, अजमेर शरीफ, चाहे यहां सबसे ज्यादा खड़े होकर पेशाब करने वाले यही हो, लेकिन फिर भी शरीफ। और फिर वहां की हर चीज शरीफ, क्यों? क्योंकि वहां पता नहीं कौन सी हस्ती पैदा हुई थी, इसलिए वो शरीफ। मैं उस हस्ती के बारे में पढ़ रहा था तो पढ़ते पढ़ते मेरा दिमाग खुल गया। बरेली में तकरीर कर रहे थे बेचारे और कुरान की आयत भूल गए। आला हजरत साहब हुक्का बहुत पीते थे, ये बुजुर्ग थे लेकिन हुक्का बहुत पीते थे, और गलत बोलूं तो जहां चाहो वहां सूली पर लटका देना। आला हजरत साहब हुक्का बहुत पीते थे और कहते थे भी थे कि जब मैं हुक्का पीता हूं तो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता, इसलिए कि मैं हुक्के में शैतान को भी शामिल कर लेता हूं, ये फतवा भी देते थे। और हुक्का पीने वालों का दिमाग कभी काम नहीं करता, तो तकरीर करते करते भूल गए कुरान की कोई आयत, और बरेली में तकरीर थी, भूल गए तो अब याद नहीं आई, तो बड़ी बेइज्जती हो रही थी, तो कहने लगे ऐसे, हट हट दूर दूर। जब तकरीर खत्म हुई तो लोगों ने उनसे पूछा बड़े अदब से, हजरत आंख बंद करके हट हट और दूर दूर क्या हो रहा था? बोले तुम नहीं समझोगे, तो बताइए ना हजरत, वो खाने काबा में कुत्ता घुस गया था, मैं उसको भगा रहा था। बैठे हैं बरेली में और कुत्ता कहां का दिख रहा है? खाने काबा का। और क्या कह रहे हैं? बरेली से भगा रहे, वो भाग भी गया। कितने पावरफुल आदमी थे, उनकी बीवी भी तकरीर सुनने आई थी, और बीवी से ज्यादा शोहर की कमजोरी कौन जानता होगा। बीवी कहने लगी वाह, बरेली का सोमा लगा लगा के आंखें इतनी तेज कि सऊदी अरब का खाने काबा का कुत्ता भी दिख रहा है ना। तो बीवी जानती थी कि खाने में किस चीज के शौकीन है, ये शोरबा, गोश्त शोरबा और चावल, चावल के ऊपर शोरबा और गोश्त डाल के ये अपने शौक से खाते थे। तो बीवी ने क्या किया, दूसरे दिन सुबह होकर खाना बनाया, दस्तरखान लगाया, शोरबा गोश्त नीचे रख दिया और ऊपर से चावल डाल दिया और दस्तरखान पर लगा दिया, लो तुम खाओ खाना, मैं पानी लेके आती हूं। थोड़ी देर से आई पानी लेकर, देखा कि हजरत बैठे हुए, कहा भाई तुमने खाना शुरू नहीं किया, खाइए ना, मैं पानी ले आई हूं। अरे पागल है क्या, सादा चावल खाओ, गोश्त तो लाओ, शोरबा तो लाओ। बीवी बोली ओहो शोरबा दिख नहीं रहा, कहाँ है? कल तो तुम्हें खाने काबा का कुत्ता दिख रहा था, यहां बैठे बैठे और उसको भगा दिया भाई, दुल दुल। और चावल के नीचे मैंने शोरबा और गोश्त पहले डाल दिया, वो दिख नहीं रहा है। सर की पगड़ी उतारे, बोले घर का भेटी लंका ढाए। बीवी यहां बोलती बोलती वहां मत बोलना, लेकिन बीवी का जो बोल दिया और बोला तो तुम्हारी किताबों में लिख दिया और छप गया। अब ये चीजें भी जब तुम्हारी किताबों में लिखी हुई होंगी तो बताइए हाल क्या हो। तो शायद उनके मुरीद ये कह दें, उनकी दूर की नजर तेज थी और करीब की नजर कमजोर थी। भाई ताबीज तो करेंगे कुछ ना कुछ। अब यही कह दें कि दूर की नजर तो बहुत अच्छी थी, पास की नजर कमजोर थी, इसलिए चावल के नीचे शोरबा नहीं थी। तो फिर वो पीर कैसा,
जिसकी जो खाने काबा का कुत्ता बना सकता हो और अपने आंख की रोशनी ठीक नहीं कर सकता। यह सूरत हाल है तो ये शरीफ ना रख दिए गए। किसी पवित्र शहर की तरफ तीर्थ यात्रा करो जहां गंगा का जल पवित्र जल मौजूद हो। गंगा जलेश्वर भवन, गंगा का जल मौजूद हो। हिंदू वही जाता है तीर्थ यात्रा करने जहां गंगा जल हो। हरिद्वार, इलाहाबाद, बनारस, जहां गंगा है वहां, और वहां जल लेके आता है। मुसलमान भी हज के लिए जब जाता है तो पवित्र शहर मक्के की तरफ जाता है, उधर भी गंगा का पवित्र जल मौजूद है, जिसको जमजम कहा जाता है, जिसको जमजम के नाम से याद किया जाता है। अब दोनों में फर्क देखो, गंगा जल में और जमजम में। ये हिंदू यूनिवर्सिटी है ना बनारस में, बीएचयू विश्व हिंदू विद्यालय, उसमें जो लेबोरेटरी है जांच, उसमें गंगा जल और जमजम दोनों का टेस्ट हुआ तो गंगा जल में इतने कीड़े और इतनी बीमारियां निकली कि लोगों ने, डॉक्टरों ने कहा कि अगर कोई गंगा का जल 15 दिन 20 दिन एक महीना बराबर पीता रहे तो वो तो ऐसी बीमारियों में मुब्तला हो जाएगा जिसका इलाज ही ना होगा। और जमजम के पानी के बारे में बताया, इसमें इतना आयरन है, लोहा, कि अगर किसी आदमी को भूख लगी हो, खाना ना मिले, तो पेट भर के अगर पानी पी ले तो 2-3 घंटे उसकी भूख मिट जाएगी, यानी भूख की कमी पूरी कर देगा। कैल्शियम है इसके अंदर और विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं जमजम के अंदर, और ये पानी ऐसा है जिसके अंदर कभी कीड़े नहीं पड़ सकते। और आप देख लीजिए, जो हाजी हज करके आए होंगे 10 साल पहले, जमजम लाए हो, इतनी सी शीशी में भी अगर एक तरफ रख दो, फ्रिज में नहीं, इतनी सी शीशी में एक तरफ रख दीजिए, और 10 साल के बाद उस जमजम को आप शीशी खोल के देखेंगे तो जमजम में न कीड़े पड़ेंगे न वो पानी खराब होगा, जबकि उसके अंदर कोई केमिकल नहीं मिलाया गया है। वो ऑटोमेटिक अल्लाह तबारक व तआला ने उस जमजम को जब जारी किया था तो आज भी ये मिनरल वाटर जो बोतल भी आता है बिस्लरी वगैरह, इसमें भी एक्सपायरी डेट पड़ी होती है, 2 महीने से पहले पहले पी लो, 3 महीने से पहले पहले पी लो, तो केमिकल बनाकर तैयार किए जाते हैं, लेकिन जमजम 10 साल के बाद भी जैसे रखोगे वैसे ही निकलेगा, उसके अंदर न कीड़े पड़ेंगे न बीमारी, बल्कि शिफा शिफा से भरा पड़ा है ये जमजम। गंगा के पवित्र जल, वहां चले जाओ जहां गंगा का पवित्र जल मौजूद हो। थोड़ी सी देर लगेगी। अब आप जब वहां पहुंच गए, अब लिखा है स्नानम कर्तव्य पापम नाशम भवत, गंगा के उस पवित्र जल में स्नान कर लो तो पाप मिट जाएंगे, ये धारणा बनी हुई है। स्नान करने से पाप मिट जाएंगे, स्नान करने से पाप नहीं मिटते हैं, ये गलत धारणा है। इसलिए हिंदुओं को देखो, वो गंगा में डुबकी लगाते हैं और कहते हैं कि स्नान करने से हमारे पाप मिट जाएंगे गंगा में। अगर स्नान करने से पाप मिटते होते तो योगी के ऊपर जितने बलात्कार और मर्डर के केस है वो तो गंगा में नहा लेगा मिट जाएंगे, फिर केस क्यों चलेगा। मोदी जी अपनी बीवी को छोड़े बैठे हैं, फिर ये पाप भी मिट जाएगा और गंगा में स्नान कर लेंगे। स्नान करने से पाप नहीं मिटते, और शायद यही वजह है कि गंगा में इतने पापी नहाए हैं, इतने पापी नहाए हैं, इतने गुनाहगार नहाए हैं, इतने नेता लोगों से बड़ा पापी कोई नहीं होता है, नेता लोग इतने नहाए हैं कि गंगा इतनी गंदी हो गई, इतनी गंदी हो गई कि बाकायदा फिल्मी दुनिया का एक डायरेक्टर है, उसने जब फिल्म बनाई तो उसने बाकायदा उसका इकरार किया, एक्सेप्ट किया और कहा राम तेरी गंगा मैली हो गई पापियों के पाप धोते धोते। जब फिल्मी दुनिया के उस डायरेक्टर पर केस नहीं बना तो मौलवी जर्जीस पर क्यों केस बनेगा। जब सेंसर बोर्ड ने उस फिल्म को पास किया तो मौलवी जर्जीस की तकरीर को भी पास करना पड़ेगा, तुम्हें क्या तुम्हारे बाप को भी पास करना पड़ेगा। केस करके देखो
मैं कहता हूं राम की गंगा पवित्र है, मैं कहता हूं राम की गंगा गंदी हो चुकी है, करो मेरे ऊपर केस। अगर मेरे ऊपर केस करते हो तो डायरेक्टर के ऊपर भी केस करते हो। उसने भी कहा राम तेरी गंगा मैली हो गई पापियों के पाप धोते धोते, हकीकत में वो गंगा इतनी गंदी हो चुकी है उसमें योगी भी नहा रहा है, मोदी भी नहा रहा है, कभी तोड़िया भी नहा रहा है, मोहन भागवत भी नहा रहा है, एडवाणी भी नहा रहे हैं, अटल जी भी नहा के चल बसे हैं, सब नहा रहे हैं, उमा भारती भी नहा रही है, सब नहा रहे हैं, सारे जहरीले नाग खुलने के, इन नाग के पाप चढ़ो जाएंगे उसके ऊपर, जो गंगा में पहले से मौजूद है वो बेचारा नहाएगा तो बजाय पाप होने के नापाक और हो जाएगा। इसलिए कि राम तेरी गंगा मैली हो गई, अब मैली गंगा में नहाएगा तो और गंदा होगा कि क्या होगा। तो स्नान करने से नहीं मिटते पाप, उस शहर में चले जाओ जहां गंगा है और वहां ईश्वर के सामने रोज रो और गिड़गिड़ाओ, वहां जाओगे तो तुम्हारे पाप मिट जाएंगे। डुबकी लगाना मतलब ये उस शहर में दाखिल होना, वहां दाखिल होगे तो पाप मिट जाओगे। एक हाजी हज के इरादे से जब मक्के में जाता है और मक्के के एक मखसूस हिस्से में जिसको अराफात का मैदान कहा जाता है उसमें डुबकी लगा लेता है, उसमें दाखिल हो जाता है। जैसे वो अरफात के मैदान में दाखिल होता है और पुकार के कहता है लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हमदा वन्नेमत लक वल्मुल्क ला शरीक लक। जैसे वो ये नारे लगाता है, जैसे वो ये ऐलान करता है लब्बैक लब्बैक अय अल्लाह मैं हाजिर हूँ, अय अल्लाह मैं हाजिर हूँ, अय अल्लाह तेरे दरबार में मैं अपने गुनाह का बोझ लेकर आया हूँ, आय अल्लाह तो मुझे माफ कर दे, तेरे दरबार में आया हूँ, सारी तारीफें तेरे लिए हैं। ऊपर से आवाज आती है आए फरिश्तों मेरा बंदा अपना घर अपना मकान अपना बिजनेस अपना कारोबार छोड़कर मेरे दरबार में आ गया है, हम अपने बंदे को माफ नहीं करेंगे तो कौन माफ करेगा। आए फरिश्तों कब हरे ना मैंने अपने इस बंदे के गुनाह को ऐसे ही माफ कर दिया है जैसे कमा वालद तो मुहा उसकी माँ ने उसको आज ही अपने पेट से बाहर निकाला हो, जैसे आज ही उसकी माँ ने उसको जना हो, जैसे आज ही उसकी माँ ने उसको अपने पेट से बाहर निकाला हो, जैसे बच्चा माँ के पेट से पैदा होने के बाद गुनाहों से पाक को साफ होता है, मैंने भी अपने बंदे को गुनाहों से पाक को साफ कर दिया। स्नान करने से पाक नहीं होता है बल्कि उस जगह जाने से और अपने आप को रब के सामने सरेंडर करने से इंसान अपने गुनाह माफ कराता है। यह है तीर्थ यात्रा का मतलब। तो पांच चीजें वहां यह है, पांच चीजें इधर भी यह है।